अभी तो गर्मी आई भी नहीं है ठीक से और लोग अभी से ही फ्रिज और कूलर बुक कर रहे हैं। पता है क्यों? क्योंकि जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है वैसे वैसे इनके प्राइसेस भी इंक्रीज हो जाते हैं। इसलिए ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है अपना फ्रिज या फिर कूलर परचेज करने का। तो आज ही विजिट करो बत्रा कम्युनिकेशन, जहां पर आपको मिलेंगे मल्टीपल ऑप्शंस और इजी ईएमआई फैसिलिटी भी, जिससे आप इजीली बाय कर सकते हो। तो अब गर्मी आए या फिर ना आए, आपका घर ऑलरेडी कूल रहना चाहिए। विजिट टुडे।